अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला आपको खुश आबाद रखे। काफ़ी अरसे के बाद मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ। ये मैं फ्रिज की सफाई कर रही हूँ तो मैंने कहा ये वीडियो आपके साथ शेयर कर दूँ। मैंने ये लिक्विड लिया था सर्फ, इसमें बेकिंग सोडा डाल के तो ये मैं सफाई कर रही हूँ। जहाँ से मैल नहीं निकल रहा था वो मैं दांतों वाले ब्रश से साफ़ कर रही हूँ। ये नट्स वगैरह जो भी चीज़ें होती हैं हम लोग फ्रिज में ही रख देते हैं। आप लोग फ्रिज में ही रख दिया करें, इस तरह काफ़ी अरसा चल जाते हैं। इमली, आलू बुखारा, बादाम, मेवा, सारी चीज़ें ये फ्रिज में रखें सालों तक ख़राब नहीं होते। बाहर तो इनमें कीड़ा पड़ जाता है। फ्रूट भी सारा मैंने बास्केट में एक ही जगह डाल दी, जिसको जो चाहिए आसानी से ले सकते हैं। बिस्किट और केक भी मैंने एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दी।
मेरी आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? ओके, अल्लाह हाफ़िज़।